PK24 लाइव देखने वाले सारे बहन भैया ने राम राम। आप कैमरा में देख सकते हो बिल्कुल, और आपको पहाड़ दिखाई देंगे और आगे जाके हम आपको दिखाने का भी प्रयास करेंगे एक बार। तो धीरे धीरे, और ये जो रोड है, ये रोड आगे जाता है भादरा, और हमारी टीम है जो पहुंची है। तो इस रोड पे आप ये देख सकते हैं बिल्कुल हर 24 घंटे जो व्हीकल है वो व्हीकल यहाँ से इस रोड पे हर 24 घंटे दौड़ते हैं। यहाँ पे जैसे ट्रक है और काफ़ी फैक्ट्रियाँ भी, और जो यहाँ का जो एरिया है वो काफ़ी शुष्क एरिया है। जब बारिश होती है तो बारिश के ऊपर ही यहाँ पे सब आधारित है किसान जो भाई है। और ये आप पहाड़ देख सकते हैं, इस पहाड़ का भी आपको रहस्य बताएंगे काफ़ी। और बिल्कुल इधर भी जो है शुष्क एरिया है, तो यहाँ पे जो काफ़ी संख्या में व्हीकल है वो भी यहाँ पे चलते हैं। देखिए, तो आज जो हमारी टीम है वो टीम पहुँची हमारी राजस्थान में गांव रेजड़ी और जिला चूरू, तहसील सिद्धमुख। तो साथ में आइए और आपको दिखाने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पे जो पहाड़ है, ये पहाड़ है काफ़ी संख्या में। यहाँ पे जो माउस होती है, माउस के दिन यहाँ पे काफ़ी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ होती है। यहाँ पे एक मंदिर भी है, प्राचीन काफ़ी पुराना मंदिर है। और इधर भी आप देख सकते हैं जो धीरे धीरे साथ में जो अपना माथा टेक के यहाँ पे मंदिर में, और माथा टेकने के बाद में यहाँ पे धीरे धीरे आगे आ रहे हैं। तो भाई साहब सबसे पहले तो इनसे जानेंगे और आपको पूरी जानकारी देंगे, और पूरी जानकारी लेके उसके बाद में आपको आगे पहुँचाने का प्रयास भी करेंगे। राम राम भाई साहब। राम राम भाई साहब। यहाँ पे आप आए हो, किस लिए आए हो? यहाँ पर सब बीमारी का रोग है, ये दाग है, मुस है, एलर्जी है, सबका इलाज होता है। अच्छा, कौन सा दिन रहता है माता का? माउस के दिन। यहाँ जो ये पहाड़ है, पहाड़ का विशेष कारण क्या है? ये पहाड़ है और यहाँ पे मंदिर है, इसका विशेष कारण क्या है? ये तो बुजुर्ग सर। अच्छा, कोई ऐसे भी बता रहा है कि यहाँ पे शराब भी दिया हुआ है? शराब तो दे रहा हुआ है। शराब दिया हुआ है, ये जिक्र सुनने में आते हैं। मतलब आपको पूरी जानकारी? हाँ, पूरी जानकारी। बहुत बहुत धन्यवाद। माता मंदिर रेजड़ी धाम चूरू, माता मंदिर रेजड़ी धाम चूरू। आप ये जो बोर्ड लगा हुआ है, इधर माता का मंदिर है, और महाविशाल मंदिर है वो आगे है। महाविशाल पहाड़, काफी संख्या में पहाड़ बोल रहे हैं इनको, तो दिखाएंगे बिल्कुल। ये देखिए आप, बहुत ही ज्यादा मतलब बहुत ज्यादा संख्या में ऊंचे नीचे टेढ़े मेढ़े। और सुनने में यह है कि यहाँ पे शराब जो दिया गया है, और किसके द्वारा शराब दिया गया है ये भी जानेंगे। अंदर चलते हैं, पूछते हैं। आइए मेरे साथ, धीरे धीरे आइए मेरे साथ में। और यहाँ पे 2 बाइक सवार आए हैं, तो इनसे भी थोड़ा जानने का प्रयास करेंगे। जो जानकारी है वो जानकारी लेने का प्रयास करें। राम राम भाई साहब। राम राम जी, राम राम। क्या नाम है जी? मनीष कुमार। अच्छा, कौन सा गांव है जी अपना? गांव रेजड़ी है जी। ये जो आप यहाँ पे काफी संख्या में भीड़ हो रही है, और मंदिर में माता बहनें भी काफी संख्या में आ रही है, इसका मुख्य विशेष कारण क्या है? यहाँ पे दादी सती की दोग लगती है माउस को, और काफ़ी संख्या में श्रद्धालु यहाँ दोग लगाने के लिए आती हैं। और हज़ारों की संख्या में लोगों के जो है रोग कटे हैं, खाज खुजली, फोड़ा फुंसी, ये आदि माता रानी भक्तों का भला करती है, और बड़ी श्रद्धा से लोग यहाँ आते हैं। ये बड़े बड़े पत्थर है, इसका विशेष कारण क्या है? इसका कुछ पूर्व काल में ऐसी कोई घटना हुई है, हमें पूरा मालूम नहीं है इस चीज़ का। तो बूढ़े बुजुर्ग हमारे को कुछ बताते हैं आपको? हाँ, बताते हैं, बताते क्यों नहीं। तो जानकारी नहीं है, जानकारी आज पूरी लेंगे। तो भाई साहब को बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, जिस किसी के पास भी कोई भी अगर मोटरसाइकिल है, स्कूटर है, गाड़ी है, ट्रैक्टर है, वो यहाँ पे लेके अपना और माथा टेकने के लिए, और अभी जो भक्तजन है वो माथा टेक के अपना जाने की तैयारी में। एक बार फिर से मैं दिखाना चाहूँगा जो बड़े बड़े पहाड़ है यहाँ पे। तो पहाड़ों का जो दृश्य है वो दृश्य दिखाएंगे, और अंदर भी जाएंगे। यहाँ पे एक दुकान भी लगी है, तो इनसे भी ये देख सकते हैं आप बिल्कुल तस्वीरों में। जो यहाँ पे माता का मंदिर बना हुआ है, वो मंदिर आपको दिखाएंगे तस्वीर। और कौन सी माता जी का मंदिर है एक बार आप तस्वीरों में देख सकते हैं। यहाँ पे जय दादी सती की, यानी दादी सती का मंदिर पहाड़ों के बीचों में। और इसकी मान्यता जो है वो भी जानने का प्रयास करेंगे पुजारी जी से कि कितनी मान्यता है यहाँ पे जय दादी सती की। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तस्वीरों में जो अपनी बारी का इंतजार करते हुए भाई साहब भी यहाँ पे खड़े हुए हैं, और दादी रानी, दादी सती, दादी माता का मंदिर जो यहाँ पे है। तो आप कैमरा में आपको मैं दिखाने का प्रयास, और माता बहनों के द्वारा यहाँ पे पूजा अर्चना की जा रही है। और माउस के दिन यहाँ पे पूजा अर्चना की जाती है। तो देख सकते हैं बिल्कुल आपको
दिखाने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले तो दादी सती की जय। ये देखिए आप, बिल्कुल जो दीप प्रज्वलित है वो प्रज्वलित, और काफी संख्या में यहाँ पे भीड़ भी होती है। अभी जब हम आए यहाँ पे तो काफी संख्या में आप देख सकते हैं, इधर भी जो हमारी माता बहने हैं वो भी यहाँ पे अपनी बारी का इंतजार करते हुए। धीरे धीरे काफी भीड़ होती है हर दिन, आए दिन अमावस के दिन काफी संख्या में। पीछे भी आप देख सकते हैं यहाँ पे काफी संख्या में भीड़ है, जो धीरे धीरे अपने छोटे छोटे बच्चों के द्वारा मन्नत पूरी होती है यहाँ पे। ये हमारा दावा नहीं है, ये श्रद्धालु जो भी आते हैं उनका दावा है यहाँ पे, तो वो हमारे को बताते हैं। और एक भाई साहब भी है यहाँ पे, तो जूते निकाल रहे, इनसे पूछते हैं। राम राम भाई साहब। राम राम। क्या नाम भाई साहब? राम निवास। कहाँ से आए जी? बनाई से। बनाई से कितने किलोमीटर? बनाई यहाँ से होगा 30-32 किलोमीटर। तो क्या मंदिर आपके वहाँ पे नहीं है? नहीं, सती दादी का मंदिर नहीं है। अच्छा, तो यहाँ पे कोई फायदा होता है? हाँ, खूब होता है, हमारा तो हुआ है। ये लड़का देख रहे हो, इसी की देन है। अच्छा, जो माता रानी की। बहन जी ने जो बच्चा ले रखे हाँ। वो माता रानी की, और काफी दिन से आते होंगे? हाँ, बहुत, काफी दिन से हर मास को आते हैं। हर मास को मेला यहाँ पे हर मास को लगता है? हाँ जी। यानी मेले का मतलब कहने का भी यहाँ पे हर मास को पूजा होती है माता की? हाँ, पूजा होती है यहाँ पे, राती जोगा लगाया जाता है और बढ़िया मनोकामना पूरी होती है। मनोकामना पूरी होती है। हाँ जी। तो इधर आप देख सकते हैं दुकान में जो सामान है, प्रसाद का जो सामान है ना, उस सामान की मैं बात करूं तो यहाँ पे बहन जी भी इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पे प्रसाद, माता के जो प्रसाद है, जो माता का भोग लगता है यानी प्रसाद लगता है, वो किस चीज़ का प्रसाद लगता है ज़्यादातर, तो बहन जी से बात करेंगे। बहन जी राम राम। राम राम माता रानी किस चीज़ का ज़्यादा प्रसाद लगता है जी? इच्छा स्वरूप क्या लगाओ, पूड़ा लगाओ, बाकड़ी लगाओ, ये खील मखाना का प्रसाद बांटो। आपका इसका अच्छे इच्छा आओ ना, अच्छा स्त्रियां तो सारा काम पूरा करे मनोकामना। अच्छा, आपने नमक की थैलियाँ भी रखी हुई है, भी माता जी के चढ़ता है यहाँ पे? हाँ जी, सारी चीज। और झाड़ू भी काफ़ी है? हाँ जी। श्रृंगार का सामान। और अभी ये भाई साहब ने श्रृंगार का सामान मांगा है, एक बार दिखाएंगे। तो इधर थोड़ा दिखाना भाई साहब, माता रानी का जो श्रृंगार है वो श्रृंगार, और पूरा जो प्रसाद है माता रानी का वो प्रसाद आपको दिखाएंगे। बिल्कुल ये देख सकते हैं, बिल्कुल माता रानी का श्रृंगार और प्रसाद, साथ में झाड़ू और ये जो हमारी नमक की जो थैली है वो यहाँ पे। तो अभी काफ़ी देर यहाँ पे रुकेंगे और आपको एक चीज़ यहाँ पे दिखाएंगे बारीकी से। और बहुत ही यहाँ पे पुजारी जी भी बैठे हैं, थोड़ी इनसे भी जानने का प्रयास करेंगे एक बार। पुजारी जी से भी, पुजारी जी भी बैठे हुए हैं यहाँ पे, और पुजारी जी से जानने का प्रयास करेंगे एक बार कि जो इतिहास है यहाँ पे, मंदिर की जो पूजा है, मंदिर की जो यहाँ पे आने जाने वालों की भीड़ लगती है, तो उसके बारे में। पुजारी जी राम राम। राम राम। जय माता। के नाम थारो? मेरा नाम पवन है। सारू पहला तो जय माता ही आने दो। जय माता दी, जय दादी सती की। अच्छा, यहाँ पे जो मेला लगता है, यहाँ पे जो भीड़ होती है, पूजा होती है माता की, वो विशेष दिन ऐसा कौन सा है? 10वीं, 11, 12 कब होती है? वो अमावस के दिन है। अमावस के दिन तो पूजा सुबह से लेके शाम तक, सुबह 4 बजे शुरू हो जाती है, शाम को 9-10 बज जाते हैं। तो श्रद्धालुओं की कितनी भीड़ होती है यहाँ पे? श्रद्धालुओं की बहुत ज्यादा भीड़ होती है। ये जो पहाड़ है यहाँ पे, पहाड़ की विशेषता क्या है? जो मंदिर माता रानी का जो मंदिर बना है हमारा, वो पहाड़ों के बीच में ही बना है, इसका विशेष कारण क्या है? विशेष कारण तो ऐसा है कि दादी सती का ये मंदिर है सदियों पुराना, जो खेजड़ी गांव था ये पहले केजड़ी था। हाँ। और अब कौन सा गांव है? अब ये माले पहाड़ी माने गया, वो रेजड़ी बस गया उधर जाके किलोमीटर की दूरी पर। तो किलोमीटर पहले ये पुराना गांव है, तो अब तो यहाँ पहाड़ पे पहाड़ बने हुए, इसका क्या कारण है? इसका कारण कोई लड़की का लड़का हुआ था। अच्छा जी। उसकी भाभी ने नीचे गोबर डाल दिया। किसमें डाल दिया गोबर? जो माटी का मटका होते थे पहले, अच्छा जी। डालने के लिए बर्तन होते थे, वो माटी के होते थे। अच्छा जी। सदियों पुरानी बात है ये। और उसने खान का सामान भेजा था, वो घी, उसकी भाभी ने ननद के लिए जापे में, तो उसने नीचे गोबर डाल दिया, ऊपर घी डाल दिया। तो उसने हाथ मारा ननद ने, तो उसने देखा कि इसमें तो गोबर है। फिर उसने श्राप दिया कि खेजड़ी ये पत्थर की हो जाए, अगर घी देना था तो थोड़ा दे देती, गोबर मिला के क्यों दिया। यानी भाभी ने ननद के प्रति धोखा किया है? धोखा किया भाभी ने किया है ननद के प्रति। हाँ। तो ननद ने श्राप दिया था, ये खेजड़ी गांव था, ये पत्थर का हो गया सब। और जो बाहर जा रहे थे गांव वाले, वो फिर रेजड़ी गांव बसा लिया।
अच्छा, जो गांव से बाहर थे वो बच गए, और जो गांव के अंदर थे, पशु है, वो पक्षी सब है, पत्थर हो गए। जो भी है, पत्थर। और कैमरा में भी देख सकते हैं आप, जो हाँ। बताने में आया है, हम दावा नहीं करते सच या झूठ है, हमारा चैनल किसी प्रकार का दावा नहीं करता है, लेकिन यहाँ पे बता रहे हैं पुजारी जी हमारे को जानकारी दे रही है, दे रहे हैं यहाँ पे। और आपको एक बार एक चीज और भी दिखाऊंगा इधर, ये देखिए माता रानी का जो है ना प्रसाद है, यहाँ पे इतनी भावना है कि एक बार दिखाना है। ये देखिए लड्डू बिल्कुल तरोताजा लड्डू, माता रानी का प्रसाद। मनोकामना जब पूरी होती है तो प्रसाद लेके, लड्डू का भी लेके आ सकते हैं आप। यहाँ पे खील मखानों का इधर भी मैंने दिखाया, खील मखानों का भी प्रसाद चढ़ता है, पूड़े भी चढ़ते हैं माता के। तो किसी भी प्रकार का प्रसाद लेके आ सकते हैं, और शुद्ध प्रसाद लेके आना, देसी घी में बना हुआ है। और मेरी बहन जो है वो यहाँ पे प्रसाद दे रही है, और काफी संख्या में देख सकते हैं आप। पीछे भी जो माता रानी का जो मंदिर है पहाड़ों के बीच में, और आपको दिखाएंगे जो रेजड़ी, जो पहले खेजड़ी होया करता था, वो गाँव आज पत्थर में तब्दील हो चुका है श्राप के कारण। यहाँ पे पुजारी जी का यहाँ पे ऐसा बताना है। और काफ़ी जो यहाँ पे मेरे को रास्ते में भी मिले, उन्होंने भी मेरे को जो जानकारी दी है उसके मुताबिक भी। और माता रानी जो दादी सती जो है, दादी सती बोल सकते हैं, दादी रानी भी बोल सकते हैं, और दादी माता भी बोल सकते हैं। हमारी इस माता के कई नाम है दादी रानी के। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आशीर्वाद लेते हुए, पुजारी से आशीर्वाद भी लेते हुए छोटे बच्चे। और भाई साहब ने बताया कि यहाँ पे आने से जो मनोकामना है वो पूरी होती है। बहुत ही बड़े तरीके से बने रहिए आप हमारे साथ, दिखाते हैं हम आपको जो पहाड़ों का जो दृश्य है वो दिखाएंगे, जो पहाड़ हुए। और ये देखिए आप धीरे धीरे जो मैंने यहाँ पे, तो यहाँ पे धीरे धीरे जो माता रानी की जो फेरी है, चारों तरफ से जो फेरी बोल रहे हैं, जिसको फेरी बोलते हैं, वो फेरी लगा के और अपना मत्था टेकते हुए मन्नत मांगते हुए, और मन्नत पूरी होती है यहाँ पे। ये देखिए भैया, हम आपको दिखाएंगे यहाँ पे काफी मतलब जो बता रहे हैं श्राप दिया हुआ है भाभी ने, ननंद ने भाभी को दिया यहाँ पे शराब। और देख सकते हैं यहाँ पे, तो आपको मैं दिखाऊंगा एक बार, तो प्रयास करूंगा एक बार दिखाने। जो पहाड़ है, और ये पहाड़ नहीं है, ये घर है, किसी की छत है, किसी के जो चुबारा बोलते हैं वो है, किसी पशु पक्षी। आज तो ये धीरे धीरे बढ़ने लग रहे हैं। और ऐसा दावा है यहाँ पे जो गांव रेजड़ी के जो रहने वाले हैं नागरिक है, उन नागरिकों का ये दावा हमारा नहीं है। और एक भाई साहब भी बैठे हैं यहाँ पे, तो भाई साहब से भी थोड़ा एक बार जानने का प्रयास करेंगे। भाई साहब भी बैठे हैं यहाँ पे, तो दिखाएंगे बड़े बड़े पत्थर, बड़े बड़े पहाड़, और आज इनके ऊपर जो वर्क है वो भी लगे हुए यहाँ पे, तो दिखाएंगे। भाई साहब राम राम। राम राम। अच्छा, पहला नाम बताओ तारो। मेरा नाम रोहतास कुमार है। रोहतास कुमार जी, गांव कौन सा है? गांव रेजड़ी। अच्छा, रेजड़ी। ये जो यहाँ की जो कहानी है, ये पत्थर बने हुए, आप आइए देखिए भाई, एक बात होता है, वो चप्पल काट के बैठे हैं भाई। यहाँ की मान्यता, ये चप्पल जो आपने निकाल रखी है पाँव से, ये किस को लेकर मान्यता है? दादी सती की। अच्छा, दादी सती की जो हमने जो मंदिर दिखाया है वो, हाँ जी। उनका आशीर्वाद है कि पहाड़ पे जाओ, अगर इस पत्थर पे जाओगे चप्पल नहीं रखनी है किसी हाँ को। जी। और अनजाने में अगर किसी से हो भी जाए भूल, तो फिर दादी सती आप जानती हैं? दादी सती आप जानती है और माफ भी कर देती है। आइए भाई साहब एक बार मेरे साथ में, एक छोटा सा यहाँ पे लड़का भी है। क्या नाम बेटा? चंद्रमोहन। चंद्रमोहन। कौन सा गाँव है? छपारंगना। सपारंगना। आ जा भाई, तो आइए एक बार दिखाएंगे दृश्य। जो बड़े बड़े पहाड़ है, इसका पूरा जो रहस्य हमारे को आज बताइए। हमारे को ऐसे सुनने में आया कि यहाँ पे श्राप दिया गया है, भाभी ने श्राप दिया है, ननद ने श्राप दिया, और कितने साल पुराना भाई साहब ये यहाँ का दृश्य है? सच्चाई बात है। हाँ, ये आप हमारे को पूरी डिटेल में बताइए कि ये माजरा क्या है। मेरा दादा 106 साल का हुआ, एक्सपायर हुआ था। आपका दादा 106 साल का? हाँ। परदादा या दादा? परदादा। ठीक है जी। उसे पूछा ये क्या हुआ था, बोले जी। हमारे से पहले का ही। अच्छा जी, दादाजी ने बताया? दादाजी ने बताया, परदादा जी ने। अच्छा जी। तो ये जो पहले हुआ, किसको श्राप दिया है और किसने श्राप दिया है, किसके कारण हुआ ये? यहाँ पर को लड़की थी, लड़की की शादी हुई थी। आइए आप साथ साथ में इधर भी आइए। अच्छा जी, वो लड़की गांव की थी क्या? गांव की थी। अच्छा जी। उसका लड़का हुआ। अच्छा जी। और पहले परंपरा यही थी, यानी कहने का मतलब उनके बच्चा हुआ है। लड़की तो बच्चा, गांव में हाँ। लड़की थी, उनके बच्चा हुआ है, लड़का या लड़की। पहले परंपरा यही थी, पहले जापे में घी दिया करते। जब ये लड़का हुआ करता था तो उसको खाने पीने में, और जहाँ जो लड़की जिस गांव की है, और अपने मायके से, मायके वाले उसको कुछ खाने के लिए भेजा करते थे। आइए आप साथ साथ में इधर आइए मेरे। अच्छा जी, तो उस की वजह से कैसे ये श्राप हो गया? उसने भाभी ने धोखाधड़ी किया। अच्छा, भाभी ने किया है। हाँ। और नीचे गोबर डाल दिया, ऊपर घी डाल दिया। अच्छा, नीचे मतलब गोबर डाल दिया, जो भैंस का गोबर होता है, भैंस का गोबर, जो पशुओं का गोबर होता है, वो डाल दिया है। का, उस गाय का हो, किसी का भी हो, धोखा किया उसने भाभी ननंद ने भाभी के साथ। भाभी के साथ। अच्छा जी। ननंद ने, अच्छा जी, ननंद ने उसे जाकर चमची मारी। अच्छा जी। घी के अंदर, तो उसमें गोबर निकला। अच्छा, गोबर निकला है। हाँ। बहुत भयंकर काम है। तो उसने श्राप दिया था कि रेजड़ी की पत्थर की हो जाएगी।
अच्छा, रेजड़ी पत्थर की हो जाए। हाँ जो बचे अभी तो बता रहे हैं कि सुनने में ऐसा भी आया कि जो 2 किलोमीटर में, एक बार आपको बीच में रोके दिखाना चाहूंगा जूम करके थोड़ा आपको, जो दर्शक देख रहे हैं वो जूम करके मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो गांव दिख रहा है। ये देखिए आप कैमरे में, काफी दूर हूं मैं, करीब करीब मान के चलिए यहाँ से 1.5 या 2 किलोमीटर। ये जो टावर आपको दिखा रहा है, जूम करके मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये जो टावर है, और ये गाँव अभी यहाँ पे, ये देखिए एक बार जूम करके दिखा रहा हूँ, ये गाँव यहाँ पे बसा हुआ है। तो अभी जो ये गाँव बसा है, जो दूर है 1.5-2 किलोमीटर, यहाँ पहले रहा करता था और अब वहां पे रह रहा है। अच्छा, वहां कैसे बसा तो फिर यहाँ पे जो थे न वह तो थे होगी। अच्छा, इसी गांव में जो पहाड़ देख रहे हैं, जो पत्थर देख रहे हैं, जो इस गांव में फिलहाल उस टाइम मौजूद थे, जो उस बहन ने श्राप दिया, हाँ उस टाइम जो मौजूद थे वो सभी पत्थर में तब्दील हो गए। पत्थर में तो बाहर थे वे बच गए, वे जाकर गांव बसा दिया अपना। अच्छा, गांव की जो फिरनी होती है हमारी, जो गांव का जो एरिया होता है, उस गांव से जो बाहर थे हमारी माता बहन, जो भी कुछ थे, दादा परदादा कुछ भी थे, तो वो तो बच गए, और जो इसके अंदर जो आए वो सभी पत्थर के बन गए। कितने सालों की बात है भैया? बहुत पुरानी बात है, आपने बताया है 106 साल से पहले की बात है। पहले की? हाँ मतलब आपके परदादा ने भी नहीं देखी है? हाँ ये बात। तो धीरे धीरे, और ये जो मकान है ये आज भी कई जो हमारे देखिए हमने काफी तो सुनने में आया कि इनमें आवाजें जो अलग अलग आती है, क्या ऐसा ही प्रतीत होता है? आती है, आती है। एक बार दिखाना आप बता के, टोकनी वाली आवाज आती है। अच्छा दिखाइए एक बार तो देखते हैं। एक बार देखते हैं, ये देखिए, अच्छा इसमें ले भाई साहब एक बार, ये लगाती है, आप देख सकते हैं बिल्कुल जो है ये चीज रियल है, आप भी देख सकते हैं। एक पत्थर की आवाज है अलग है, इस पत्थर की आवाज है। अच्छा जी, तो अभी जैसे मटके के मार रहे हैं, देख ले अच्छा जी, कितना गूंज रहा है। रोकना भाई, रोकना, ये देखिए भाई, टोकनी की आवाज बिल्कुल आ रही है, बिल्कुल आ रही है टोकनी आवाज। यहाँ से लगाना एक बार, अरे बाप रे बाप, हकीकत बात है। एक मिनट यार, ये तो बहुत है, दोबारा से लगाना एक बार। आप सुन सकते हैं, मैं आपको एक बार बिल्कुल शोर शराबा बंद करके और आपको दिखाऊंगा कि भाई साहब का ये दावा यहाँ पे बता रहे हैं कि टोकनी, जो टोकनी होती है घरों में, जो पानी जिसमें लेके आते हैं, पीतल की, सिल्वर की, चांदी की, सोने की, जो भी टोकनी होती है, देखिए एक बार आप बताइए भाई साहब। हो गया, और इसमें लाना है एक बार, ये ले भाई साहब, आप भी मारी देख सकते हैं, आपके घर पर पत्थर हो, ऐसी आवाज आए या नहीं आए। एक बार इधर और लाना, अरे बाप रे बाप। जिस भाई को भी अगर यहाँ पे साबित करना है वो भाई यहाँ पे आ सकता है और देख सकता है बिल्कुल जो टोकनी होती है, जैसे टोकनी अंदर से जो तोथी होती है, चारों तरफ से तो परत होती है, लेकिन अंदर जो है उसके कुछ भी नहीं है, ऐसी आवाज यहाँ पे आ रही है। और देखेंगे वीडियो में कैसी आवाज आई है हमारे को बिल्कुल यहाँ पे। और आइए भाई साहब एक बार मेरे साथ में आइए यहाँ पे। भाई साहब यहाँ पे जो गांव का जो मुख्य व्यवसाय है, व्यापार है, वो किस चीज को लेके है, किस चीज है यहाँ पे? खेती बाड़ी है या नौकरी पेशा है इस गांव में? तो एक बार दर्शकों को जरूर बताएं। हमारे गांव में खेती भी करते हैं, नौकरी पेशे वाले भाई, और हमारे गांव में इखलास है। इखलास का मतलब? सब इकट्ठे रहते हैं, भाईचारा, भाईचारा, आपस में भाईचारा बहुत ज्यादा है। बहुत ज्यादा है। अच्छा जी, और अमावस के दिन हर आदमी मंदिर आता है पहाड़ी में। पहाड़ी में जहाँ पे आप बैठे हो चप्पल निकाल के हाँ यहाँ पे आते हैं। तो आप क्या कारोबार करते हैं? मैं रंग पेंट का काम करता हूँ। अच्छा, पेंटर हो, चलो हाँ। ठीक है, मैं पेंटर हूँ, आप, मैं कारपेंटर हूँ, आप पेंटर हो। तो यहाँ पे प्यार भाई साहब बता रहे कि बहुत ही ज्यादा। तो एक बार इधर से, एक बार इधर आइए भाई साहब, एक जो पत्थर है वो भी और भी देखेंगे भाई साहब से, जो पूछ के, अरे बाप रे बाप, वो क्या भाई, ये जानने का प्रयास करेंगे एक बार। आइए भाई साहब आप हमारे साथ। और गर्मी बहुत काफी है, गर्मी इतनी हो चुकी है कि जान निकली जा रही है, और फिर भी आप सभी दर्शकों को हमारा दिखाने का प्रयास, हमारे को भाई साहब मिले हैं इसी गांव से, जो जानकारी हमारे को दे रहे हैं। भैया एक बार इसको बजा के दिखाना एक बार आप, इसमें कैसी आवाज आ रही है। आपने देखी आवाज, टोकनी की आवाज नहीं आ रही, बिल्कुल जो नॉर्मल जो होता है ना। और भाई साहब ये शायद किसी के मकान के ऊपर होगा, किसी के, वो तो आपको क्या पता हमको। हाँ, ऐसा अनुमान लगा रहे हैं हाँ, अनुमान लगा रहे हैं। यहाँ पे। और ये देख सकते हैं आप बिल्कुल
मतलब। और भाई साहब से एक बात और भी जानेंगे। आइए भाई साहब, इसका जो क्षेत्रफल है, इसका जो क्षेत्रफल है, आप राजस्थान के हो, राजस्थान में बोलते हैं बीघा, बीघा बीघा। लगभग कितने बीघे में ये जो यहाँ पे है, एक बार ये बताइए हमारे दर्शकों को। लगभग लगभग यहाँ पे 20 बीघा जमीन है। हाँ 20 से शायद ज्यादा ही है, ज्यादा है, ज्यादा ही है। एक बार मैं कैमरे से भी आपको मैं दिखाना चाहूंगा। ऊपर दोनों चढ़ तरफ गया। है। हाँ हाँ, चारों तरफ से दब चुका है। हाँ। किसान भाई है जो इधर उधर से थोड़ा मोटा कर लेते हैं, तो एक बार दिखाना चाहूंगा। ये देखिए आपका यहाँ पे जो दृश्य है, अति सुंदर, महाविशाल, देखने लायक। आप यहाँ पे आ सकते हैं। और गांव में आपको दिखाना चाहूंगा, रेजड़ी गांव जो है, आज जो नया बसा है वहाँ पे रेजड़ी गांव, वीडियो के माध्यम से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। एक बार जूम करके दिखाना चाहता हूँ मैं एक बार, ताकि ये देखिए आप जूम में जो है। और इधर भी दिखाऊंगा ये टावर। तो काफ़ी संख्या में अभी तो वहाँ पे काफ़ी मकान बनाए ये लोगों ने, काफ़ी कई सालों जो बात है, पुरानी बातें हैं, दादा परदादा सड़दादा वो बताते आ रहे हैं। जैसे भाई साहब ने हमारे को बताया, आपको दिखाऊंगा। इस भाई साहब ने हमारे को बताया कि हमारे दादाजी 106 साल के थे। इन्होंने 15 साल पहले, क्या 15-16 साल पहले इनके दादाजी गुजरे। तो उन्होंने बताया इनको कि बेटा हमारे भी याद नहीं आ रही है। तो इन्होंने पूछा दादाजी आपके दादाजी ने, वो भी बता रहे थे। तो ऐसे ही आगे आगे हो हमारे को सूचना ये हम आपके द्वारा पहुँचा रहे हैं। यहाँ पे भी ननंद ने भाभी को दिया यहाँ पे शराब। तो वीडियो को कर दियो शेयर। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर, तब तक के लिए पवन किकराल की खास रिपोर्ट, राजस्थान, जिला चूरू, गांव रेजड़ी, तहसील राजगढ़, तहसील सिद्धमुख, तहसील